Hello dear students, hope you are doing well. Today we are going to cover the second part of the factors affecting the solubility of the drug. We have discussed this flowchart in the other class and we have already covered the solute related and the solvent related factors. In today's class, we will discuss about the remaining two factors, that is the environment related and the formulation related factors. Starting with the third factor, which is environment related. Hello dear students, hope you all are doing well. In today's class, we will cover the second part of the factors affecting the solubility of a drug. We are all aware of this flowchart and we have already covered out of four, the first two factors, that is the solute related and the solvent related factors which can affect the solubility of the drug. In today's class, we will discuss in detail the remaining two factors, that is the environment related and the formulation related. So starting with the environment related factor, under which we will first discuss about the temperature. Temperature ka kya effect hota hai solubility pe? We have a very preliminary idea when we discussed about the definition of solubility. We can acknowledge this fact that temperature has some effect on the solubility. And while recording a solubility, we must write at what temperature that solubility has been recorded. So to explain it better, we know that any dissolution process can be endothermic or exothermic. कोई भी डिसोल्यूशन कोई भी सॉल्युबिलिटी फिनोमिनन होगा जहाँ एक सॉल्यूट एक सॉल्वेंट के साथ इंटरैक्ट कर रहा होगा और एक सॉल्यूशन बना रहा होगा तो वो प्रोसेस या तो एंडोथर्मिक होगा या एक्सोथर्मिक होगा. एंडोथर्मिक का मतलब क्या होता है कि जब मेरा सॉल्यूट सॉल्वेंट के साथ इंटरैक्ट कर रहा है ड्यूरिंग दैट प्रोसेस हीट इज एब्सॉर्ब्ड. एंड एक्सोथर्मिक का मतलब क्या होता है कि जब मेरा सॉल्यूट सॉल्वेंट के साथ इंटरैक्ट कर रहा है ड्यूरिंग दैट प्रोसेस हीट इज इवॉल्व्ड. और इन अदर वर्ड्स वी कैन से डेल्टा एच इज positive in my endothermic reactions or endothermic dissolution process and delta H is negative in my exothermic reaction or exothermic dissolution process. So for an endothermic and exothermic reaction, exothermic dissolution process, the effect of temperature will be different. Agar जब मेरा सोल्यूशन फॉर्मेशन हो रही है आई हैव एन एंडोथर्मिक रिएक्शन दैट मीन्स हीट अब्सॉर्ब होती है जब मेरा सोल्यूट और सॉल्वेंट इंटरैक्ट कर रहा है. इन दैट केस विद इंक्रीज इन टेम्परेचर ऑफ द सोल्यूशन देयर विल बी इंक्रीज इन सॉल्युबिलिटी. ठीक है बच्चे, ऑन द अदर साइड for exothermic reaction where heat is evolved when solute comes in contact with the solvent, with increase in temperature what we will find? We will find decrease in drug solubility. Okay, so if I plot a graph between solubility and temperature, this graph or this plot will be called the solubility curve.
जब भी हम सॉल्युबिलिटी को टेम्परेचर के साथ प्लॉट करेंगे, जो कर्व हमें मिलेगा वो हमें दैट कर्व इज कॉल्ड द सॉल्युबिलिटी कर्व. नॉर्मली ये कर्व हमारा कॉन्टिन्यूस होता है. दैट मीन्स डिपेंडिंग अपॉन यू आर हैविंग एन एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंडोथर्मिक रिएक्शन, देर विल बी इंक्रीज इन सॉल्युबिलिटी और डिक्रीज इन सॉल्युबिलिटी. नॉर्मली ये हमारा कॉन्टिन्यूस होगा. इफ वी फाइंड एनी अब्रप्ट चेंज इन द सॉल्युबिलिटी कर्व, दैट मीन्स दैट द फेज ऑफ माई ड्रग, और इन अदर वर्ड्स आई कैन से दैट द करेक्टर ऑफ माई ड्रग इज गेटिंग चेंज्ड. I will explain this thing with the help of an example. Here you can find a curve where effect of temperature on solubility of two different drugs, one is sodium chloride and another is sodium sulfate, is plotted. अभी हमने बात की कि endothermic reactions में temperature के increase होने के साथ हमारी solubility increase होती है. For exothermic reactions with increase in temperature, the solubility tends to reduce. There are some drugs where there is no effect of change in temperature on their solubility. उसमें से एक सबसे common example आ जाती है sodium chloride. Sodium chloride की solubility with change in temperature नहीं change होती. That means अगर मैं इसकी solubility को plot करूँ, इट मीन्स अगर मैं सोडियम क्लोराइड की सॉल्युबिलिटी को इस कर्व में प्लॉट करूँ, वॉट आई विल गेट अ स्ट्रेट लाइन एंड दैट लाइन विल बी पैरेलल टू माई टेम्परेचर और एक्स एक्सिस. नाउ कम्स द सेकेंड एग्जाम्पल, दैट इज योर सोडियम सल्फेट. सोडियम सल्फेट एट नॉर्मल टेम्परेचर जो आपको लैब में मिलता है, इट इज फाउंड इन अ हाइड्रेटेड फॉर्म. हाइड्रेटेड फॉर्म मतलब सोडियम सल्फेट के साथ 10 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर आर प्रेजेंट इन द लैटिस. ठीक है, इनिशियली व्हेन आई स्टार्ट गिविंग सम टेम्परेचर टू माय सोडियम सल्फेट सॉल्यूशन, सोडियम सल्फेट को मैं वाटर में डिसॉल्व करना चाहती हूँ. इनिशियली जब मैं सोडियम सल्फेट को कुछ टेम्परेचर प्रोवाइड करने लगूंगी, फ्रॉम 0 to 32, यू विल फाइंड दिस पर्टिकुलर ट्रेंड. From 0 to 32, if I start giving some temperature to my sodium sulfate solution, what I will find that with every increase in temperature, every degree increase in temperature, there is increase in solubility. So I will get this type of curve. This trend will follow up to some limit, which is your point A. एक point A आएगा जब आपको maximum solubility मिलेगी. किस temperature पे? 32 degree Celsius में. At 32 degree Celsius, you will get maximum solubility of your sodium sulfate. After that, if I keep on increasing the temperature, अगर मैं temperature को increase करती रहूँगी, तो ये अपवर्ड कर्व ना होके मेरी सॉल्युबिलिटी कर्व में एक अब्रप्ट चेंज आएगी. अब्रप्ट चेंज का मतलब जो नॉर्मल ट्रेंड मेरी सॉल्युबिलिटी कर्व फॉलो कर रही थी, उससे मेरी जो स्लोप है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगी. ठीक है, हियर व्हाट आई विल फाइंड इज कि विद more increase in temperature from 32 degree Celsius, my curve will be to some other side. That means with every degree increase in temperature above 32 degree Celsius, I will have decreased solubility of sodium sulfate. अगर मैं इसको explain करना चाहूँ तो explain कैसे हो सकता है? Below 32 degree Celsius, my sodium sulfate is present in the hydrated form. वो hydrated form में है. जो 10 molecules of sodium sulfate है, they are still present in the lattice. If I increase the temperature of the solution above 32 degree Celsius, ये 10 molecules मेरे sodium sulfate की lattice में से remove out हो जाएगी.
बिकॉज ये रिमूव आउट हो जाएंगे देन माई हाइड्रेटेड फॉर्म विल गेट कन्वर्टेड इन टू माई एनहाइड्रेट फॉर्म. ठीक है राजी, हाइड्रेटेड फॉर्म ऑफ माई सोडियम सल्फेट फॉलोज एंडोथर्मिक प्रोसेस. एनहाइड्रस फॉर्म ऑफ माई सोडियम सल्फेट विल फॉलो एक्सोथर्मिक प्रोसेस. एंड वी नो फॉर एंडोथर्मिक प्रोसेस विद इंक्रीज इन टेम्परेचर वॉट यू विल फाइंड, यू विल फाइंड, what will you find, you will find increase in drug solubility. For exothermic process with increase in temperature what will you find, you will find decrease in solubility. Okay bache, so examination point of view se aapko ye alag se bhi question aa sakta hai कि why this particular type of trend is followed by the sodium sulfate जब हम उसका aqueous solution बनाते हैं. So you can easily draw this curve and you can easily explain based on its state. The second factor under the environment related factor is your pressure. Pressure के case में pressure effect कर सकता है solubility, especially when you are talking about especially when you are talking about the solubility of gas in liquid. जब आप gas in liquid की बात करते हैं pressure has a very significant effect on its solubility और बहुत significantly वो determine करता है उसकी solubility. जितना higher pressure आप provide करोगे above the liquid surface जितना हायर आप प्रेशर प्रोवाइड करोगे अबाउट द लिक्विड सरफेस मोर अमाउंट ऑफ गैस कैन डिसॉल्व इन इट. इसमें एग्जांपल आ जाती है आपकी कोक की और एनी सॉफ्ट ड्रिंक. सॉफ्ट ड्रिंक में क्या होता है, इन एन क्लोज्ड एनवायरनमेंट यू प्रोवाइड you have packed your carbon dioxide gas under so much pressure that that gas has solubilized into your liquid, into your water. ठीक है राजी, so as I increase the pressure the solubility of the gas and liquid will tend to increase. Coming to the fourth factor which is the formulation related factor, उसमें आगे आपके 6 sub factors हैं. Discussing these sub factors one by one, the first sub factor is the common ion effect. Common ion effect is that the solubility of a sparingly soluble solute or sparingly soluble electrolyte is decreased by addition of a second electrolyte that possesses a similar ion to the first. इसको एक समझने के लिए सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि एक इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है. इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है बच्चे, इलेक्ट्रोलाइट इज अ सब्सटेंस और द एजेंट विच कैन गेट आयोनाइज इनटू डिफरेंट आयंस, जो आयोनाइज हो सकता है डिफरेंट डिफरेंट आयंस. स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट की क्या प्रॉपर्टी होगी, स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट की क्या प्रॉपर्टी होगी, स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट इज वन विच अटेन इक्विलिब्रियम, जो अटेन कर सकता है इक्विलिब्रियम. ठीक है बच्चे, ठीक है, इस चीज को अगर मैं एक्सप्लेन करना चाहूँ यूजिंग वन एग्जाम्पल, वॉट आई विल डू, आई विल टेक वन एग्जाम्पल. I have a sparingly soluble electrolyte called AB. ठीक है, मेरी एक sparingly soluble drug है which is designated by AB. जब ये dissociate होता है एक solvent में, किसी भी solvent में ये जाएगा, it will get dissociated to A positive and B negative ions. ठीक है बच्चे,
फ्रॉम द लॉ ऑफ मास एक्शन, अगर मैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, देयर के इज माय इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वो लिखना चाहूँ तो मैं कैसे लिखूंगी? कंसंट्रेशन ऑफ द ए पॉजिटिव आयन मल्टीप्लाई बाय कंसंट्रेशन ऑफ द बी नेगेटिव आयन डिवाइडेड बाय द कंसंट्रेशन ऑफ ए बी. ठीक है, हियर के इज माय इक्विलिब्रियम कांस्टेंट. स्क्वायर ब्रैकेट्स जो है वो क्या डिजिग्नेट करती है? कंसंट्रेशन. सो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर माय दिस इक्वेशन इज कंसंट्रेशन ऑफ ए पॉजिटिव मल्टीप्लाई बाय कंसंट्रेशन ऑफ बी नेगेटिव डिवाइडेड बाय कंसंट्रेशन ऑफ ए बी, दैट इज ड्रग. एज द कंसंट्रेशन ऑफ माय ड्रग इज कांस्टेंट इन अ सॉल्यूशन, ये कांस्टेंट है. स्टार्टिंग में जितना मैंने सोल्यूट डाला था उतना सोल्यूट और इलेक्ट्रोलाइट मैंने डाल दिया, तो ये विद टाइम चेंज नहीं हो रही, तो मेरी इक्वेशन क्या बन जाएगी? के विल बी इक्वल टू और के डैश विल बी इक्वल टू ए पॉजिटिव आयन मल्टीप्लाइड बाय बी नेगेटिव आयन. व्हाई आई हैव रिटन के डैश? बिकॉज आई हैव अज्यूम दैट द कंसंट्रेशन ऑफ माई ड्रग इज कॉन्स्टेंट, सो दिस विल बी माई इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट फॉर दिस रिएक्शन. इफ एट एनी टाइम द प्रोडक्ट ऑफ ए पॉजिटिव एंड बी नेगेटिव आयन एक्सीड्स द के डैश, किसी भी टाइम पे इफ दिस प्रोडक्ट इज ग्रेटर दैन द के डैश और द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट, मेरे इक्विलिब्रियम को किस डायरेक्शन में शिफ्ट होना पड़ेगा? मेरे इक्विलिब्रियम को शिफ्ट होना पड़ेगा टूवर्ड्स लेफ्ट टू अगेन रिटेन इट्स नॉर्मल वैल्यू. ठीक है बच्चे, अब ये मैंने एक कंडीशन अराइज की. कंडीशन क्या थी कि अगर किसी भी टाइम पे मेरा प्रोडक्ट ऑफ ए पॉजिटिव एंड बी नेगेटिव मेरे के डैश से ज्यादा हो जाता है तो नॉर्मल इक्विलिब्रियम दोबारा रिटेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा? मेरे रिएक्शन को टूवर्ड्स लेफ्ट मूव करना पड़ेगा. और इन अदर टर्म्स क्या होगा? मोर एंड मोर ऑफ माई ड्रग हैज टू गेट प्रेसिपिटेट. स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट को प्रेसिपिटेट आउट होना पड़ेगा. ठीक है बच्चे, सो अंडर व्हाट कंडीशन दिस प्रोडक्ट विल बी ग्रेटर देन द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट? दो कंडीशंस में ये प्रोडक्ट ग्रेटर हो सकता है फ्रॉम द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट. ईदर I add some third agent to my solution which has a positive ion with it. ठीक है, मैं कोई थर्ड एजेंट अपने सोल्यूशन में डाल दूं जिस जो कि शेयर करता हो ए पॉजिटिव आयन को, वो भी सोल्यूशन में ए पॉजिटिव आयन देता हो, और आई कैन एड द थर्ड एजेंट विच कैन गिव बी नेगेटिव आयन टू द सोल्यूशन. ये प्रोडक्ट तभी ज्यादा होगा ना बच्चे जब कंसंट्रेशन ऑफ ए पॉजिटिव या बी नेगेटिव ज्यादा हो जाए. ये कब ज्यादा होगी? जब अलोंग विद द स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट आई एड सम अदर इलेक्ट्रोलाइट विच हैज सम आयन कॉमन टू दिस इलेक्ट्रोलाइट. ठीक है राजू, सो मैं क्या कर सकती हूँ? आई कैन एड एन इलेक्ट्रोलाइट कॉल्ड एज एक्स which will dissociate to give a positive and x negative ions. Iska output kya hogi? Overall iska impact kya hoga? There will be overall iska impact kya hoga? There will be increase in a positive ion concentration. Jab isko main mix kar rahi hu apne AB ke saath. ठीक है राजे, ओवरऑल मेरा ए पॉजिटिव इंक्रीज हो गया. और आई कैन एड अनदर इलेक्ट्रोलाइट वाई बी विच हैज अ कॉमन आयन बी नेगेटिव इन इट विच विल डिसोसिएट टू गिव वाई पॉजिटिव एंड बी नेगेटिव आयन. ओवरऑल इंपैक्ट इसकी एडिशन का क्या होगा? देयर विल बी इंक्रीज इन बी नेगेटिव आयन कंसेंट्रेशन. इन दोनों केसेस में चाहे मेरा ए पॉजिटिव इंक्रीज हो चाहे मेरा बी नेगेटिव इंक्रीज हो, इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है? द प्रोडक्ट ऑफ
A positive and B negative is increasing from the equilibrium constant, और उसको दोबारा रीस्टेबलाइज करने के लिए मेरे रिएक्शन को बैकवर्ड मूव करना पड़ेगा टूवर्ड्स लेफ्ट, और मोर एंड मोर ऑफ माई ड्रग ए बी स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट को प्रेसिपिटेट आउट होना पड़ेगा. तो ओवरऑल इफेक्ट क्या होगा कॉमन आयन एडिशन का? ओवरऑल इफेक्ट ऑफ कॉमन आयन एडिशन इज डिक्रीज इन सॉल्युबिलिटी ऑफ योर स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट. ठीक है बच्चे. The second sub-factor under the formulation-related factors, it is the effect of indifferent electrolyte. Indifferent electrolyte kya hota hai? Indifferent electrolyte is an electrolyte, ye wo electrolyte hai, jiske paas koi same, it do not possess the same ion to the first electrolyte. इसके पास कोई सेम आयन नहीं होगा टू योर फर्स्ट इलेक्ट्रोलाइट विच इज प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन. बट इसका इफेक्ट क्या होगा? दिस इनडिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट विल इंक्रीज द सॉल्युबिलिटी ऑफ योर स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट. मेरे पास एक सॉल्यूशन था स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट का, अगर एडिशन ऑफ सम सेकेंड इलेक्ट्रोलाइट इंक्रीजेज इट्स सॉल्युबिलिटी and that second electrolyte do not possess any similar ion to the first electrolyte, that electrolyte is called the indifferent electrolyte. ये electrolyte कैसे solubility को increase कर देता है? ये electrolyte has a strong affinity with oppositely charged ions. For example, previous वाली ही example लेते हैं. हमारी sparingly soluble electrolyte है AB. As I add it into the solvent, it get dissociated into A positive and B negative ions. ठीक है बच्चे. If I add some second electrolyte, for example XY. मैं कोई सेकेंड इलेक्ट्रोलाइट इनडिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर रही हूँ जिसके पास कोई भी सिमिलर आयन नहीं है टू माय फर्स्ट इलेक्ट्रोलाइट, तो ये इलेक्ट्रोलाइट मेरा डिसोसिएट होगा इनटू एक्स पॉजिटिव एंड वाई नेगेटिव आयन्स. इफ दीज आयन्स स्ट्रांगली इंटरैक्ट विद एनी ऑफ द डिसोसिएटेड आयन्स ऑफ माय स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट, फॉर एग्जाम्पल मेरा x पॉजिटिव b नेगेटिव के साथ बहुत अफिनिटी रखता है, और जैसे ही x पॉजिटिव बनेगा वो क्या करेगा? x पॉजिटिव विल इंटरैक्ट विद b नेगेटिव टू गिव xb. ओके, सो विद टाइम मेरे सॉल्यूशन में b नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन रिड्यूस हो रही है. इक्विलिब्रियम अगर दोबारा से रीएस्टेब्लिश करना है, रिएक्शन को टूवर्ड्स राइट मूव करना पड़ेगा. टूवर्ड्स राइट अगर रिएक्शन मूव करेगा, दैट मीन्स मोर ऑफ माई स्पेरिंगली सॉल्युबल ड्रग विल गो इनटू द सॉल्यूशन. और व्हाट आई कैन से, व्हाट इज द ओवरऑल इफेक्ट ऑफ एडिशन ऑफ इनडिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट टू माई स्पेरिंगली सॉल्युबल इलेक्ट्रोलाइट? माई सॉल्युबिलिटी विल इंक्रीज. Okay, moving ahead to the third effect, that is the effect of non-electrolyte on the solubility of electrolyte. Now I have one more term which is a non-electrolyte. अभी तक हमें पता है कि electrolyte क्या होता है. Electrolyte is the substance which get dissociated into ions as soon as it comes in contact with the solvent. नॉन इलेक्ट्रोलाइट वो होता है बच्चे जो डिसोसिएट नहीं होता जब वो सॉल्वेंट के कंटेक्ट में आता है. ठीक है राजे. सो बहुत ध्यान से समझना है इस इफेक्ट को. आई हैव अ सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, मेरे पास एक इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन है. व्हेन आई एड अ नॉन इलेक्ट्रोलाइट टू इट,
what will be the effect on solubility? ठीक है, क्या होगा, मेरा जो इलेक्ट्रोलाइट है, हमें पता है कि वो जैसे ही किसी सॉल्वेंट के कंटेक्ट में आता है, इट गेट्स डिसोसिएट, वो डिसोसिएट हो जाता है। ठीक है राजे, दिस डिसोसिएशन ऑफ माय इलेक्ट्रोलाइट विल गवर्न द सॉल्युबिलिटी ऑफ दैट इलेक्ट्रोलाइट। अब कितना डिसोसिएट हो रहा है उतनी उसकी सॉल्युबिलिटी होगी, वो गवर्न करेगा उसकी सॉल्युबिलिटी को। दिस डिसोसिएशन इज ऑल्सो गवर्न्ड बाय द डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट ऑफ माई सॉल्वेंट। मेरे सॉल्वेंट का डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट मेरे इलेक्ट्रोलाइट की डिसोसिएशन को गवर्न करेगा। और इन अदर वर्ड्स व्हाट आई कैन से, जितना डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट मेरे सॉल्वेंट का ज्यादा होगा उतनी फास्ट और उतनी ईजिली मेरे इलेक्ट्रोलाइट की डिसोसिएशन हो सकती है। जितनी डिसोसिएशन मेरे इलेक्ट्रोलाइट की ज्यादा होगी उतनी ज्यादा उसकी सॉल्युबिलिटी। ठीक है राजे, सो एज आई एड अ नॉन इलेक्ट्रोलाइट हियर, इफ आई टेक एन एग्जांपल, इस इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन में आई एड अ नॉन इलेक्ट्रोलाइट, फॉर एग्जांपल एल्कोहल, ठीक है राजे, मैं एक्वस सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट में ऐड कर रही हूँ एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट, फॉर एग्जांपल अल्कोहल, तो क्या इफेक्ट होगा, एज आई ऐड अल्कोहल इनटू द सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट द सॉल्युबिलिटी टेंड्स टू रिड्यूस, सॉल्युबिलिटी उसकी रिड्यूस हो जाएगी। व्हाई, बिकॉज एडिशन ऑफ दिस नॉन इलेक्ट्रोलाइट विल रिड्यूस द डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट ऑफ माई सॉल्वेंट, हियर माई सॉल्वेंट इज वॉटर, जैसे ही मेरे वॉटर का डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट रिड्यूस होगा बिकॉज ऑफ एडिशन ऑफ नॉन इलेक्ट्रोलाइट, मेरे इलेक्ट्रोलाइट की सॉल्युबिलिटी इन वॉटर टेंड्स टू रिड्यूस, वो भी रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है बच्चे, मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट फैक्टर, ये बिल्कुल अपोजिट है। प्रीवियस वन में हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन था और हमने नॉन इलेक्ट्रोलाइट ऐड किया था, इसमें आई हैव अ सॉल्यूशन ऑफ नॉन इलेक्ट्रोलाइट एंड आई एम एडिंग इलेक्ट्रोलाइट इनटू इट। ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट टू रिवाइज इज वन विच कैन गेट आयनाइज, विच गेट्स आयनाइज एज इट गेट इन कंटेक्ट विद द सॉल्वेंट, नॉन इलेक्ट्रोलाइट इज वन विच कैन नॉट गेट आयनाइज। ठीक है राजे, नॉन इलेक्ट्रोलाइट जो मेरा सॉल्युबलाइज होता है इन वॉटर, पोलर सॉल्वेंट्स में ये सॉल्युबलाइज होता है, दैट गेट सॉल्युबलाइज्ड ओनली बिकॉज इट कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स विद वॉटर, ये वॉटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है। ठीक है, अब मेरे पास नॉन इलेक्ट्रोलाइट का सोल्यूशन है, फॉर एग्जाम्पल सेम अल्कोहल की एग्जाम्पल ले लेते हैं, एल्कोहल एंड वॉटर मिक्सचर है मेरे पास। ठीक है, एल्कोहल वाटर मिक्सचर में एल्कोहल ने वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाया हुआ था, एल्कोहल हियर इज माय नॉन इलेक्ट्रोलाइट एंड दिस इज माय सॉल्वेंट। ठीक है, एल्कोहल एंड वाटर ने आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड बना के अपने आप को सॉल्युबलाइज किया। इफ आई एड सम इलेक्ट्रोलाइट, फॉर एग्जाम्पल सोडियम क्लोराइड इनटू इट, अब मैंने इस सोल्यूशन में सोडियम क्लोराइड एड कर, सो क्या होगा इफेक्ट ऑन सॉल्युबिलिटी, द ओवरऑल इफेक्ट ऑन सॉल्युबिलिटी विल बी, देयर विल बी डिक्रीज इन सॉल्युबिलिटी ऑफ नॉन इलेक्ट्रोलाइट ऑन एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। व्हाई दिस विल हैपन, मैंने कहा हमारी नॉन इलेक्ट्रोलाइट ने वाटर के साथ सॉल्यूशन जो बनाया हुआ था बिकॉज ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन,
मैंने अगर उसमें स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दिया, सोडियम क्लोराइड, जिसकी खुद की अफिनिटी फॉर वाटर बहुत ज़्यादा है, वो क्या करेगा? वो इन हाइड्रोजन बॉन्ड्स को ब्रेक कर देगा. द हाइड्रोजन बॉन्ड्स विच वर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सॉल्युबिलिटी ऑफ एल्कोहल इन वाटर, अगर वो ब्रेक हो जाते हैं तो क्या होगा? मेरे नॉन इलेक्ट्रोलाइट की सॉल्युबिलिटी इन इलेक्ट्रोलाइट टेंड्स टू रिड्यूस. ठीक है बच्चे, दिस फिनोमिनल इज जर्नली यूज व्हेन वी डू प्रेसिपिटेशन ऑफ पेप्टाइड्स. पेप्टाइड्स की प्रेसिपिटेशन में हम इसी फिनोमिनल को यूज करते हैं. पेप्टाइड्स को अगर प्रेसिपिटेट आउट करना है, वी सिंपली एड एन अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट इन द सोल्यूशन ऑफ इन एक्वस सोल्यूशन ऑफ पेप्टाइड्स. जैसे ही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट आप ऐड करते हो, पेप्टाइड्स प्रेसिपिटेट आउट हो जाते हैं. ठीक है, उनकी सॉल्टिंग आउट हो जाती है. हम प्रेसिपिटेट आउट होने को सॉल्टिंग आउट फिनोमेना बोलते हैं. ठीक है राजे, द नेक्स्ट फैक्टर इज द इफेक्ट ऑफ कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन. इन द सोल्यूशन वी हैव टू कंपोनेंट्स, वन इज सोल्यूट एंड अनदर इज सॉल्ट. If my solute is forming some complex, अगर मेरा solute complex बना रहा है, depending upon कि उस overall complex की क्या solubility है in the solvent, the solubility can increase, वो increase कर सकती है, or the solubility can decrease. ठीक है बच्चे, For example, I have a drug which is called 3-amino benzoic acid. 3-amino benzoic acid is very less soluble in water, but when I make a complex with dicarboxylic acid, jo mera resultant complex hai, it has increased aqueous solubility. ठीक है बच्चे, उसी तरह से एक और एग्जाम्पल है, सोल्यूशन ऑफ मर्क्यूरिक आयोडाइड. HgI2. HgI2 is very poorly soluble in water. इसकी बहुत पुअर एक्वस सॉल्युबिलिटी होती है. जब मैं मर्क्यूरिक आयोडाइड में पोटेशियम आयोडाइड ऐड कर देती हूँ, इट फॉर्म्स अ कॉम्प्लेक्स कॉल्ड K2HgI4 एंड दिस कॉम्प्लेक्स हैज अ वेरी हाई एक्वस सॉल्युबिलिटी. ठीक है, अगर मेरा रिजल्टेंट कॉम्प्लेक्स की सॉल्युबिलिटी इन वाटर इज लेस, सो इफेक्ट मेरा ऑपोजिट भी हो सकता है. मूविंग टू द लास्ट इफेक्ट, दैट इज द इफेक्ट ऑफ सरफेस एक्टिव एजेंट्स. सरफेस एक्टिव एजेंट्स आर कैपेबल ऑफ फॉर्मिंग लार्ज एग्रीगेट्स एट अ सर्टेन कंसंट्रेशन इन एन एक्वस सॉल्यूशन. सरफेस एक्टिव एजेंट्स का जर्नल एप्लीकेशन जो आ जाती है सॉल्युबिलिटी में, इट कम्स व्हेन वी टेंड टू सॉल्युबलाइज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की इनहेरेंट वाटर सॉल्युबिलिटी बहुत कम होती है. जब हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को सरफेस एक्टिव एजेंट्स के साथ इंटरैक्ट करते हैं, सरफेस एक्टिव एजेंट्स के साथ कंबाइन करते हैं, जो रिजल्टेंट प्रोडक्ट मिलता है जर्नली हमें मिलता है इन द फॉर्म ऑफ माइसिल्स, द सॉल्युबिलिटी टेंड्स टू इंक्रीज. ठीक है बच्चे, दिस कंप्लीट्स आर फोर फैक्टर्स. टू समराइज, If I categorize the factors affecting solubility of drug, there are four factors. First is solute, second is solvent, third is environment related, fourth is formulation.
सॉल्यूट रिलेटेड में हमारी स्ट्रक्चरल फीचर ऑफ ड्रग आ जाती है, नेचर ऑफ ड्रग आ जाती है, फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ड्रग एंड फिजिकल फॉर्म ऑफ ड्रग आ जाती है. सॉल्वेंट में नेचर ऑफ सॉल्वेंट, पीएच ऑफ सॉल्वेंट एंड द वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट आ जाती है. एनवायरमेंट में मेजरली टेम्परेचर एंड प्रेशर आ जाते हैं. फॉर्मुलेशन में, फॉर्मुलेशन रिलेटेड फैक्टर में एडिशन ऑफ सम थर्ड एजेंट सॉल्यूट और सॉल्वेंट के अलावा उस एनवायरनमेंट में कोई भी थर्ड एजेंट जब मैं ऐड कर रही हूँ, उस एजेंट की एडिशन क्या इफेक्ट देगी, उसको हमने सिक्स कैटेगरीज में डिवाइड किया है. फर्स्ट इज योर कॉमन आयन इफेक्ट, सेकेंड इज इफेक्ट ऑफ इनडिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट, इनडिफरेंट जिसमें कोई भी कॉमन आयन नहीं है टू योर इनिशियल सॉल्यूट, इनिशियल सॉल्यूट के साथ कोई भी सिमिलर आयन उसमें नहीं है. थर्ड, इफ आई एड अ नॉन इलेक्ट्रोलाइट टू एन इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन, हेयर माई सोल्यूट इज एन इलेक्ट्रोलाइट एंड आई एम एडिंग नॉन इलेक्ट्रोलाइट एज अ थर्ड एजेंट. नेक्स्ट, माई सोल्यूट इज नॉन इलेक्ट्रोलाइट एंड आई एम एडिंग इलेक्ट्रोलाइट एज अ थर्ड एजेंट. नेक्स्ट, इफ आई एम एडिंग एनी कम्प्लेक्स फॉर्मिंग एजेंट टू माई सोल्यूशन. लास्ट, इफ आई एम एडिंग सम सर्फेस एक्टिव एजेंट टू माई सोल्यूशन, तो क्या इफेक्ट होता है मेरी सॉल्यूट. Thank you so much. I hope you are able to understand and you are able to interpret ki what are the different factors affecting the solubility. Thank you very much.